ये देखो सेटअप मस्त हो गई है। अब प्लान सिंपल है, पहले थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे इधर उधर, फिर फायर के पास बैठ के खाना बनाएंगे। चल भाई, अब हम थोड़ा सा अंदर तक जाके देखते हैं, बस 1-2 मिनट, फिर वापस आके कुकिंग स्टार्ट करते हैं। रुक रुक रुक, सुनना, अभी कुछ हिला उधर। भाई लेजिट, ये आवाज मैंने पहली बार सुनी। आजा यार, इधर मत जा, वापस चलते हैं फायर पे। ओके, अब सीधा टेंट के अंदर। मजाक नहीं, मुझे अब सीरियसली वियर्ड फील हो रहा है। अगर नेक्स्ट मिनट में कुछ और हुआ ना, मैं कैमरा पे सब रिकॉर्ड कर दूंगा। ओके, अब सीधा टेंट के अंदर। मजाक नहीं, मुझे अब सीरियसली वियर्ड फील हो रहा है। अगर नेक्स्ट मिनट में कुछ और हुआ ना, मैं कैमरा पे सब रिकॉर्ड कर दूंगा।